जैसे अभी हमने बंद कर दिया, अब हम ऑन कर दिया, एमसीबी लगा रखा हमने यहाँ। अब समझ रहे पूरा फ्रिज की वायरिंग है, तो पूरा फ्रिज की वायरिंग अब यहाँ जैसे स्विच लगा होता था, स्विच से होकर के अंदर वायरिंग गया। अब ये है थर्मोस्टेट, ये कूलिंग क्या करता है, कंट्रोल करता है। और कूलिंग को जब कंट्रोल करता है तो इसका जो देख रहे हो इसको टेल बोलते हैं। ये फ्रीजर में लगा होता है, इसको चैम्बर बोलते हैं। दो ढंग का फ्रीजर होता है, जो सिंगल डोर का होता है उसमें प्लेट टाइप होती है, और जो डबल डोर फ्रीजर होगा वो इस टाइप होगा, ऐसे। इसमें जो इस फ्रीजर में जो देख रहे हो आप हीटर, जिसमें तार लगा हुआ है ये हीटर है, और जिसमें तार नहीं लगा हुआ वो क्या है, फ्रीजर है। इसको इवेपोरेटर कॉइल भी बोलते हैं। इसका हीटर चारों साइड लगा होता है, इधर भी और इधर भी, बीच में इसका इवेपोरेटर कॉइल है जो ठंडा होता है। इसी के ऊपर जब बहुत ज़्यादा बर्फ होता है तब ये हीटर ऑन होता है। ये करो आगे बताएंगे। एक हीटर इस टाइप होता है जो कांच का, ये भी फ्रीजर के नीचे लगा होता है, ये फ्रीजर के नीचे, ठीक है। तो टीएस में आपको समझ में आ गया क्या काम करता है। हाँ। ये डोर स्विच है, जैसे आप डोर को ऐसे बंद करोगे ये बल्ब भी बंद हो जाएगा, और जैसे छोड़ोगे बल्ब चालू हो जाएगा, ठीक। ये टाइमर है जो 8 घंटा तक ये कंप्रेसर को चालू रखेगा और 15 मिनट के लिए बीटीएस सप्लाई देगा। यहाँ पर कंप्रेसर में वायरिंग, कंप्रेसर हमने क्या किया है, यहाँ इंडिकेटर लगा दिया है। ये इंडिकेटर जल रहा है, इसका सर्वो कंप्रेसर ऑन है, और ये इंडिकेटर जल जाएगा समझ लो कि बीटीएस पे आ गया सप्लाई, ठीक है। तो टाइमर का मेन काम होता है 8 घंटा कंप्रेसर को चलाना और 15 मिनट किसको चलाना, बीटीएस को। इसमें बीटीएस यहाँ लगा हुआ है। बीटीएस जैसे फ्रीजर में बहुत ज़्यादा बर्फ होता है तो ये ऑन हो जाता है, यदि बर्फ नहीं है तो ये ऑन नहीं होगा, ठीक है। तो बीटीएस काम है, जैसे बर्फ ओवर हुआ ये ऑन हो जाएगा। उसके बाद जब टाइमर सप्लाई देता है तो इसके द्वारा हीटर में सप्लाई आ जाता है। एक यहाँ पे तार जैसी, इसको बोलता है थर्मल फ्यूज। ये इसलिए होता है कि यदि बर्फ नहीं है और बीटीएस ऑन हो गया तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर आग लग सकता है। तो बीटीएस ऑन होते ही हीटर चालू हो जाएगा, और वहाँ पर बर्फ है नहीं तो वहाँ तो थर्मोकोल रखी होती सारे, तो आग पकड़ सकता है हीटर को। तो इसलिए यहाँ पे थर्मल फ्यूज लगा होता है कि किसी वजह से यदि बीटीएस शॉर्ट हो गया तो यहाँ हीट होने लगा, तो जब हीट होगा तो ये क्या होगा, ब्रेक हो जाएगा। तो ब्रेक होने से क्या होगा, हीटर बंद हो जाएगा, है ना। इसके सीरीज में लगेगा सब कहाँ से आया समझ में। अब ये फैन मोटर जो देख रहे हो ये चारों तरफ से ऊपर से नीचे तक कूलिंग को फैलाने का काम करता है। नीचे सबसे नीचे कंप्रेसर लगा रहेगा। अब इसमें कनेक्शन करके आपको दिखाते हैं, जब वो कनेक्शन हो जाएगा तो चलेगा। मैनुअली इसको चेक करने के लिए आप ऐसे कर सकते हो, बंद कर देते हैं। अब आप ऑन कर दिए, अब ऑन करने पर देखो ये कंप्रेसर चालू हो गया। इसके दो लाइन होता है, डिस्चार्ज और सक्शन। तो डिस्चार्ज देखो ये प्रेशर को फेंक रहा है, और सक्शन जो प्रेशर को खींच रहा है। चार्ज लाइन बताया था, चार्ज लाइन ये बंद रहता है। इस टाइप से आपने देखा कि डिस्चार्ज फेंक रहा है और सक्शन जो है खींच रहा है। तो ये कब तक चलेगा, 8 घंटा तक चलेगा। चाहे बर्फ यहाँ जमे या ना जमे उससे कोई मतलब नहीं है। तो बर्फ तो तब जमेगा जब गैस होगा, तो गैस नहीं है फिर भी 8 घंटा चलाता रहेगा टाइमर इसको। 8 घंटा चलने के बाद ये सप्लाई दे देगा किसको, बीटीएस को।
नमस्ते। जैसे आपने देखा कि टाइमर जो है हीटर को सप्लाई दे रहा है और हीटर पे सप्लाई में इसका टाइमिंग है 5 से 7 मिनट। यदि बीटीएस के ऊपर बर्फ नहीं है तो 5 से 7 मिनट या 15 मिनट में वापस कंप्रेसर पे आ जाना चाहिए। यदि मान लो आधा घंटा हो गया, 1 घंटा हो गया, फिर भी उन्होंने कंप्रेसर पर नहीं आया, हीटर पे रह गया, तो उस कंडीशन में टाइमर को ख़राब माना जाता है। ठीक है।